प्यार में लुट गई, बर्बाद हो गई, बदनाम हो गई। तो पगली, मैं तुम्हारे प्यार में कौन सा कलेक्टर बन गया? पकोड़े बेच रहा हूँ 30 के 200 ग्राम, तू भी ले ले। मैं किसी और से शादी कर रही हूँ, तुम मुझे भूल जाओ। ना तेरे आने की खुशी, ना तेरे जाने का गम। जा बहन जा, दूसरी पटा लेंगे हम। जानू, तुमने मुझ में ऐसा क्या देखा जो तुम मुझसे शादी करने को तैयार हो गई? जानू, मैंने तुमको 2-3 बार बालकनी में पोछा लगाते हुए देखा है। जानू, तुम काम क्या करते हो? हिंदुस्तान टाइम्स में जॉब करता था, लेकिन अब छोड़ दिया। छोड़ क्यों दिया? कितनी अच्छी कंपनी तो है। अब इतनी ठंड में कौन सुबह सुबह अखबार बांटने जाए। जानू, तुम पैदल चलकर क्यों आई? तुम्हें ऑटो या बस से आना चाहिए था। तुमने तो कहा था धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना, धीरे धीरे से मेरे दिल को चुराना। अगर मैं मर जाऊं तो तुम क्या करोगे? मैं भी मर जाऊंगा। क्या तुम मुझसे इतना प्यार करते हो? प्यार व्यार कुछ नहीं पगली, तेरे चक्कर में उधारी बहुत हो गई, कहां से चुकाऊंगा? क्या कर रही हो जानू? मेल निकाल रही हूँ। कितने दिनों से नहीं नहाई हो? ईमेल निकाल रही हूँ कुत्ते।